कथा प्रेमियों, आज मैं आपको एक बहुत ही कल्याणकारी कथा सुनाने जा रहा हूँ। तुलसी विवाह की पावन कथा, जिसको सुनने मात्र से कोटि कोटि जन्मों के कर्म फलों से मुक्ति मिल जाती है। हम देव उठावनी एकादशी की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। कैसे पूज्य हुई माँ तुलसी ये बतलाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। भक्तजनों, तुलसी विवाह की कथा अत्यंत कल्याणकारी है। श्री नारायण भगवान के मस्तक पर तुलसी क्यों चढ़ाई जाती है? क्यों एक राक्षस की कन्या होकर भी श्री हरि विष्णु की अर्धांगिनी बनी? दैत्यराज एक काल नेमि की कन्या थी वृंदा, रूप सुहावन था मन भावन, मुखड़ा ज्यों चंदा। गोल कपोल लटे घुंघराली कनक बदन दम के, गले में कंचन हार पाँव में पैजनिया झनके। काल नेम की लली नवेली स्वर्ण लता सी थी, चांद के जैसी आंखें पलके शाम घटा सी थी। काल नेम की थी वो लाडली, जान से थी प्यारी, उसके घर के आंगन की थी वृंदा फुलवारी। आओ अब एक असुर जलंधर से मिलवाते हैं, आपको हम मिलवाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। कथा प्रेमियों, जलंधर नाम का एक बड़ा ही शक्तिशाली दैत्य था, जो देवताओं को समाप्त करना चाहता था। जलंधर राक्षस की पत्नी वृंदा, जो अत्यंत ही रूपवती और गुणवती थी। आइए जानते हैं क्या होता है। जालंधर संग प्रणय सूत्र में बंध गई थी वृंदा, रूपवान गुणवान बड़ी थी काल नेमि कन्या। पत्नी धर्म का पालन करती पतिव्रता नारी, पति जलंधर बड़ा अधर्मी था अत्याचारी। सत्ता मद में चूर जलंधर चला क्षीर सागर, सोचा मैं आनंद करूंगा लक्ष्मी को पाकर। टूट गया अभिमान दैत्य का, हार गया उनसे, लक्ष्मी जी ने भाई उसको मान लिया मन से। जल से था उत्पन्न हुआ वो ये समझाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जल से उत्पन्न हुआ था, इसीलिए उसका नाम जलंधर पड़ा। जलंधर माता लक्ष्मी को पाना चाहता था, परंतु लक्ष्मी जी ने जलंधर को अपना भाई मान लिया था। इसके बाद क्या होता है, आइए सुनते हैं। माता पार्वती को पाने चला दैत्य कैलाश, पूर्ण रूप से बुद्धि उसकी करने चली विनाश। पर नारी का गमन जलंधर के मन भाता था, सुंदर नारी देखी अगर उसको हर लाता था। पतिव्रता थी उसकी पत्नी वृंदा सुकुमारी, पतित पावनी मन की निश्चल थी उसकी नारी। होने न देती हार पति की पतिव्रता शक्ति, पति की ही वो पूजा करती, पति की ही भक्ति। अब होता है आगे जो तुमको बतलाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की कथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। भक्तजनों, जलंधर सुंदर स्त्रियों को देखते ही विचलित हो जाता था। उनका हरण करके उनके साथ भोग विलास किया करता था। उधर उसकी पत्नी वृंदा, जो पतिव्रता नारी थी, पति के अलावा पराये पुरुष की छाया से भी दूरी बनाकर रखती थी। पतिव्रत पत्नी के धर्म से मिलता पति को बल, बढ़ता जाता जालंधर का प्रतिदिन दानव दल। त्राही त्राही मच गई थी स्वर्ग में, मचा था हाहाकार। जालंधर का ताप बढ़ गया अत्याचार। देवों में फिर हुई मंत्रणा, सबने किया विचार। जालंधर की पत्नी वृंदा है शक्ति का सार। जब तक पतिव्रत भंग न होगा इसकी पत्नी का, तब तक फल नहीं मिल सकता है इसकी करनी का। अब आगे की कथा सुनो, हम तुम्हें सुनाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। जलंधर का ताप दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा था। सारे देवता श्री हरि विष्णु भगवान की शरण में जाते हैं। श्री विष्णु भगवान कहते हैं कि जलंधर राक्षस की शक्ति का कारण उसकी पतिव्रता पत्नी वृंदा है, जिसके तप के बल से जलंधर हर बार विजयी होता है। जालंधर का वेश धार कर आए श्री भगवान, पहुंच गए वृंदा के द्वार वो करने जगत कल्याण। देख पति को वृंदा मन में होने लगी निहार, हाथ जोड़ अभिनंदन कर फिर जल लाई तत्काल। रात्रि में फिर पति के संग में उसने शयन किया,
प्रातः उठकर वृंदा ने फिर पति को नमन किया। पतिव्रत धर्म जो नष्ट हुआ तो उसका हुआ असर, युद्ध में हो गई हार पति की गिरा शीश कटकर। मारा गया जलंधर जब क्या हुआ बताते हैं, हम कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। विष्णु भगवान वृंदा का पतिव्रत धर्म खंडित करने के लिए जलंधर का वेश बनाकर उसके घर पहुंचते हैं। अपने पति को सम्मुख देख वृंदा स्वागत करती है और पूर्ण रूप से श्रृंगार करके अपने पति को समर्पित हो जाती है। इस प्रकार उसका पतिव्रत धर्म खंडित हो जाता है। वृंदा को जब पता चला श्री विष्णु के छल का, दिखलाया वृंदा ने असर तब सतीत्व के बल का। क्रोध में आ वृंदा विष्णु से बोली कटुवाणी, विष्णु जी क्यों हृदय हो गया आपका पाषाणी। सतित्व है भंग हमारा, देती हूँ मैं श्राप, बन जाओ पाषाण तुरंत ही खड़े खड़े ही आप। पत्थर बन गए श्री विष्णु जी खड़े खड़े तत्काल, पता चला जब स्वर्ग लोक में आ गया था भूचाल। का संतुलन बिगड़ने लगा बताते हैं, हम कथा सुनाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। को जब पता चलता है कि उसके साथ छल हुआ है तो क्रोध में आकर श्री हरि विष्णु जी को श्राप दे देती है, तुम इसी क्षण पत्थर बन जाओ। कथा प्रेमियों, श्री हरि विष्णु भगवान उसी क्षण पत्थर बन जाते हैं। क्षमा याचना करे देवता वृंदा नारी से, हाथ जोड़कर विनती करते बारी बारी से। वापस ले लो श्राप को अपने, हरि को मुक्त करो। चीर बीच फिर शेष की शैया विष्णु युक्त करो। पिघल गया नारी का हृदय, कर देती है क्षमा। आंखें झुकाए खड़े हुए थे श्री विष्णु भगवान। सती हो गई पति के संग में, चिता हो गई राख। उसकी राख से एक पौधे ने खोली अपनी आँख। नाम दिया तुलसी का हरि ने ये बतलाते हैं, आपको ये बतलाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
सारे देवी देवता वृंदा के आगे हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं कि श्री हरि को श्राप मुक्त कर दो। सबकी करुणा वेदना देख वृंदा का हृदय द्रवित हो जाता है। वो श्री हरि विष्णु जी को श्राप मुक्त कर देती है। तुलसी रूप की वृंदा से बोले विष्णु भगवान, देता हूँ मैं हे तुलसी तुमको ऐसा वरदान। रहोगी तुम हमें प्रिय हमेशा पूजी जाओगी, मेरे पूजन में माथे पर रखी जाओगी। तुलसी रूप में सदा हमारे साथ विराजोगी, रहती दुनिया तक तुलसी तुम घर घर साजोगी। तभी से माता तुलसी जी का पूजन होता है, माता तुलसी का घर घर में वंदन होता है। देव उठावनी एकादशी को ब्याह रचाते हैं, श्री हरि ब्याह रचाते हैं। श्री विष्णु तुलसी विवाह की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। हिमगिरि शिखर विराजमान मुक्ति धाम महान, शरणागत को तार दो श्री मुक्ति नारायण। जय जय मुक्तिनाथ दयाला, मोक्ष द्वार तुम हो कृपाला। शालिग्राम स्वरूप सुहाना, विष्णु शिव का एक निशाना। गंडकी तट पावन धारा, जहाँ शिला में हरि निवारा। हिमालय की गोद बसाया, धर्म दीप युगों जलाया। श्वेत पर्वत नील गगन, तपोभूमि पावन मन। शेवायु जल अग्नि का मेल, पंच तत्व का दिव्य खेल। ज्वालामाई अखंड प्रकाश, बिन ईंधन जलती आकाश। अग्नि कहे शिव तत्व यहाँ, हरि कहते विष्णु कथा। जय जय मुक्तिनाथ दयाला, मोक्ष द्वार तुम हो कृपाला। शालिग्राम स्वरूप सुहाना, विष्णु शिव का एक निशाना। शीतल जल शीश चढ़ाओ, जन्म जन्म का दोष मिटाओ। काली काली गंडकी की शिला, हरि की मूर्ति स्वयं खिला। सिद्ध साधु योगी आए, ध्यान मग्न हो दर्शन पाए। वज्रयान भी शीश नवाए, करुणा बुद्ध यहाँ समाए। नेपाल पाल भूमि धन्य सुहानी, जहाँ बसे हरि अंतर्यामी। साल भर बर्फीली छाया, भक्त हृदय में दीप जलाया। कठिन पंथ पर सत्य उजागर, श्रद्धा बने पग का सागर। उतनु मुक्ति क्षेत्र कहलाया धाम, जहाँ मिट जाए भव का नाम। राजा रंक सब एक समान, तेरे द्वार नौच नीच ज्ञान। उठ मन वचन कर्म हो शुद्ध, तब दर्शन से आत्मा बुद्ध। हरि का वास शिव की छाया, तीनों लोकों ने गुण गाया। नील विषधर महादेव, यहाँ करे हरि संग सेव। बात सवेद पुराण कहे प्रमाण, मुक्तिनाथ सर्वोत्तम स्थान। जो नर सच्चे भाव से आए, बंधन टूटे भव तर जाए।
अंधकार की बर्फ पिघलती, ज्ञान धरा तब मन में चलती। यक्ष किन्नर देव विराजे, जय जय मुक्तिनाथ साजे। काल न बांधे कर्म न रोके, हरि कृपा जब द्वार को खोले। सत्य करुणा शांति दीप, यहाँ जले हर युग समीप। मुक्तिनाथ की कृपा से मिटे सकल अज्ञान, हरि श्री चरणों में मिले शाश्वत मोक्ष महान। जय जय मुक्तिनाथ दयाला, मोक्ष द्वार तुम हो कृदयाला। शालिग्राम स्वरूप समाने, विष्णु शिव का एक इच्छाए। मुक्तिनाथ की कृपा से मिटे सकल अज्ञान, हरि शिव चरणों में मिले शाश्वत मोक्ष महान। निशिदिन सेवन शेष हर्षित वनमाली।
सुनाते हैं, जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा। ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा।
कैसे वापिस अब राज्य लौटाए। बोले ब्रह्मा पतिव्रता है पत्नी उनकी तुलसी, धर्म नष्ट हो उनका उसको जीत सकोगे तभी। भोलेनाथ की शरण में सभी देवता जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा। ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा। कहने लगे भोले मैं उसको जाकर समझाता हूँ, स्वर्ग का सिंहासन फिर से वापस दिलवाता हूँ। शंख चूड़ के पास में फिर तो भोले आते हैं, लौटा दो देवों का स्वर्ग फिर से समझाते हैं। बोला शंख चूड़ ये मैंने युद्ध करके जीता है, जीतेगा जो युद्ध में मुझसे स्वर्ग को ले सकता है। कहने लगे भोले के देखो हम महाकाल हैं, करोगे जो युद्ध मुझसे तुम्हारा निश्चित काल है। युद्ध करने को फिर दोनों तैयार हो जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा। ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा।
भर बन जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा, ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा।
चढ़ाओ, जन्म जन्म का दोष मिटाओ। काली काली गंडकी की शिला, हरि की मूर्ति स्वयं खिला। सिद्ध साधु योगी आए, ध्यान मग्न हो दर्शन पाए। वज्रयान भी शीश नवाए, करुणा बुद्ध यहाँ समाए। नेपाल पाल भूमि धन्य सुहानी, जहाँ बसे हरि अंतर्यामी। साल भर बर्फीली छाया, भक्त हृदय में दीप जलाया। कठिन पंथ पर सत्य उजागर, श्रद्धा बने पग का सागर। ओतनु मुक्ति क्षेत्र कहलाया धाम, जहाँ मिट जाए भव का नाम। राजा रंक सब एक समान, तेरे द्वार नौच नीच ज्ञान। उठ मन वचन कर्म हो शुद्ध, तब दर्शन से आत्मा बुद्ध। हरि का वास शिव की छाया, तीनों लोकों ने गुण गाया। नील विषधर महादेव, यहाँ करे हरि संग सेव। वात सवेद पुराण कहे प्रमाण, मुक्तिनाथ सर्वोत्तम स्थान। जो नर सच्चे भाव से आए, बंधन टूटे भव तर जाए। अहंकार की बर्फ पिघलती, ज्ञान धरा